दोस्तों, जुमा के दिन का ख़ास वजीफ़ा, आप अगर बहुत ज़्यादा परेशान हो, बहुत ज़्यादा बीमार हो, आपके ऊपर बहुत ज़्यादा कर्ज़ हो चुका हो, तो आपको चाहिए कि आप जुमा की नमाज़ पढ़ लेने के बाद सजदे में जाकर अल्लाह का ये प्यारा सा नाम मालिकुल मुल्क इस नाम को 111 मरतबा पढ़े, अल्लाह से दुआ करे। अल्लाह आपकी बीमारियों को, आपकी परेशानियों को और आपके कर्ज़ को दूर कर देगा। इस वीडियो को संभाल कर रखे, अपने दोस्त अहबाब रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें और इस किस्म की वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।